हेलो मिस्टर छोटू, प्लीज पिक अप द फोन। छोटू जी आपसे कोई बात करना चाहते हैं, कृपया अपना फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर छोटू, आपके चाहने वाला का कॉल आया है। आप किस काम में व्यस्त हैं छोटू जी? कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए, आपकी फ़ोन की रिंग बज रही है। हेलो मिस्टर छोटू, प्लीज पिक अप द फोन। आप जितना जल्द हो सके अपना कॉल रिसीव कर लीजिए, कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहता है। मिस्टर छोटू, कृपया अपना फ़ोन उठाइए और बात कीजिए।